हाज़िर हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त टारगेट शूटिंग वीडियो के साथ। जैसा कि आपको मालूम है कि इन दिनों हंटिंग सीज़न ऑफ है, तो हमने सोचा क्यों ना एक बहुत ही ज़बरदस्त टारगेट शूटिंग वीडियो बनाई जाए। तो ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि हम आए एक बहुत ही ज़बरदस्त प्लेस पे। और चलो देखते हैं आज की टारगेट शूटिंग। प्लास्टिक है। हो गया। रास्ता नहीं है जी। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अल्लाह।